आशा महला पंजवा जन्म जन्म की मल तो वह पराई आपना कीता पावे इया सुख नहीं दरगा ढोई जमपुर जाए पचावे निंदक ऐला जन्म गवाया पहुँच न सके काहू बातें आगे ठौर न पाया रहाओ किरत पया निंदक बपरे का क्या हो करे बिचारा तहां बिगुता जहां कोई न रखे ओ किस पे करे पुकारा निंदक की गत कत हूं नाही खसमे एवे पाना जो जो निंद करे संतन की त्यों संतन सुख माना संतां टेक तुम्हारी स्वामी तू संतन का सहाय कहो नानक संत हर राखे निंदक दिए रुड़ाई वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह। तन तन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की पावन पवित्र बाणी जिसका पाठ अक्सर प्रेमी करते भी ने कराते भी ने पर विचार करन दे नाल स्वानू स्वै पड़चोल करन दा अवसर मिलता। स्वै पड़चोल का मतलब है अपने अंदर जात मार जिमें फरीद जी ने बहुत खूबसूरत कहा फरीदा जे तू अकल लतीफ काले लिख न लेख आप नड़े गिरीवान में सिर नीवा कर देख। लतीफ का मतलब है बरीक बुद्धि वाला। हर बंदा कहिंदा है मेरे वर्गा कोई अकलमंद नहीं मेरे वर्गा कोई सियाणा नहीं। फरीद जी कहिंदे फिर मेरी सलाह मान जे तू इन्ना सियाणा है तो फिर कदे भी काले लिख ना लेख इहो जे काम ना कर जिन्हां दे करन करके तेरा भार वधे। पर तू किवें प्रचोल कर सकेगा आप नड़े गिरीवान में अपने गलमे विच अपने हिरदे विच नीवा सिर करके दे सिर नीवा कर दे। तो सत्संगत ज्यों ज्यों चढ़दी कला दे माध्यम नाल संगतां पाठ भी सुन रही ने विचार भी सुन रही ते फिर जदों वो पाठ सुन के या विचार सुन के आनंदित होंदिया ने तो अनेक प्रेमियों के फोन आते हैं खास करके पाठी सिंह के उन्हां मातावां बीबियां धियां भैणां दे या कारोबारी सज्जनां दे जिहड़े इस पाठ के नाल आप पाठ कर रहे उन्हां नूं पाठ का उचारण विश्राम अते अर्थां दी जदों समझ आउंदी है लाजमी तौर ते जीवन विच पलटा आउंदा है। तो गुरबाणी दे अंदर पातशाह ने सानूं फरमाया निंदा भली किसे की नाहीं मनमुख मुगध करन मोह काले तिना निंदकां नरके घोर पवन। तो धन गुरु अर्जुन देव सच्चे पातशाह इस पावन शब्द विच इस सब्जेक्ट नूं चंगी तरह खोलदे निंदक ऐला जन्म गवाया ये मनुखा जीवन है तो बड़ा कीमती बड़ा दुर्लभ
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਰਥ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕੀਤੇ। ਕਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਬੇਅਰਥ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਕਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਬੜਾ ਦੁਰਲੱਭ ਕਿਹਾ। ਤੋ ਖੈਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਖਰੀ ਅਰਥ ਇਹੋ ਹੀ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਮਕਸਦ ਲਈ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਇਸ ਪੰਗਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਿੰਦਕ ਦੇ ਕੱਕੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਨਿੰਦਕ ਕੱਕਾ ਮੁਕਤਾ ਵੀ ਆਏਗਾ, ਨਿੰਦਕ ਕੱਕੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਵੀ ਆਏਗੀ, ਔਰ ਨਿੰਦਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਕਾ ਕੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਔਂਕੜ ਹਟ ਜਾਏਗਾ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਰਹਾਓ ਦੀ ਪੰਗਤੀ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਸਾਵਧਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਿੰਦਕ ਅਹਿਲਾ ਜਨਮ ਗਵਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਿੰਦਕ ਦੇ ਕੱਕੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਕਰਾਂਗੇ ਨਿੰਦਕ ਨੇ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਦੁਰਲੱਭ ਜਨਮ ਅਜਾਈ ਗਵਾ ਲਿਆ। ਪ੍ਰਾਣੀ ਤੂੰ ਆਇਆ ਲਾਹ ਲੈਣ, ਲੱਗਾ ਕਿਤ ਕੁ ਫੱਕੜੇ ਸਮੁਕਦੀ ਚੱਲੀ ਰਹਿਣ। ਕਿਉਂਕਿ 84 ਲੱਖ ਜੂਨੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਹੀ ਐਸਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੋਏ ਦਾਸ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਖੀ ਸੁਣਾਈ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਐਸਾ ਕਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਬਣਾਇਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ, ਔਰ ਇਸ 'ਤੇ 84 ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਹਨ। ਉਹਨੂੰ 84 ਲੱਖ ਕਹਿ ਲਓ, 84 ਕਹਿ ਲਓ, 83 ਬੰਦ ਹਨ ਅਤੇ 84ਵਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਾ, ਉਹ ਹੈ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗਲਤ ਸੋਚਣੀ ਅਤੇ ਗਲਤ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 84ਵਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਅੰਨੇ ਕਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੂਹ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਲੰਘਾ ਦਿੰਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਐਵੇਂ ਅਜਾਈ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਨਿੰਦਕ ਐਲਾ ਜਨਮ ਗਵਾਇਆ। ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਨਿੰਦਕ ਕੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਾਣ ਕੇ ਸਵਾਦ ਲੈਣਗੇ ਇਹਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਭਾਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਿਚੋੜ ਕੱਢਿਆ ਵੀ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਦੇ ਔਗੁਣਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਚਾਰਨਾ, ਔਗੁਣਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤੀ ਚਰਚਾ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਨਿੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹੱਡ ਬੀਤੀ ਵੀ ਸੁਣਾਈ ਵੀ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਟਾਕਾ ਨੀਨੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਹਿਬ 15 ਦਿਨ ਲਈ ਦਾਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਅਤੇ 15 ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ 15 ਸਬਜੈਕਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਵੀ ਸੀ, ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਸੀ, ਮਾਇਆ ਵੀ ਸੀ, ਹੋਰ ਬੜੇ ਟੌਪਿਕ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿੰਦਾ ਦਾ ਵੀ ਟੌਪਿਕ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਤਿਆਰੀ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਸੀ ਮੈਂ ਨਿੰਦਾ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਬੋਲਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਉੱਥੇ 2 ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸਨ। ਅਕਸਰ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਮੇਟੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਜੋ ਕਿ ਗਲਤ ਨੇ। ਹੁਣ ਬਾਹਰੋਂ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਨਿੰਦਾ ਬਾਰੇ ਆਇਆ ਸੀ ਸਭ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਂ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਐਸਾ ਸ਼ੰਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੜ੍ਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਸ ਦੂਜੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਕਿਸੇ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਘਰ ਲੰਗਰ ਸੀਗਾ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਗਰੁੱਪ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਨਿੰਦਿਆ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਪਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਸਰ ਰਹਿ ਗਈ। ਮੈਂ ਵੀ ਸਮਝ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਸਮਝਾਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਸਮਝ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਅਨੁਸਾਰ ਕਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਸੰਖੇਪ 'ਚ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਧੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਕੇ ਫੁੱਲ ਨੂੰ ਕੰਡਾ ਨਾ ਕਹੋ ਅਤੇ ਕੰਡੇ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਨਾ ਕਹੋ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਔਗੁਣਾਂ ਨੂੰ
गुण करके बयान ना करो ते किसी के गुणा नूं अवगुण करके ना। कह लगे ठीक है। तो गुरु पातशाह सानू इस वादी तो रोकते हैं तो इस शब्द की रहाओ की पंक्ति विच फरमाते हैं भाई जोड़ा निंदा करन वाला है वो किसी का कुछ नहीं गवांदा अपना जन्म ही अजाई गवाला। निंदक ऐला जन्म गवाया पहुँच न सक काहू बातें आगे ठौर ना पाया। बराबरी तो करनी चाहता है उन्होंने गुणवाना दे उन्होंने रब दे प्यारियां दी उन्होंने सेवा करन वालियां दी बराबरी करनी चाहता अपने विचों गुण होंदा नहीं। नतीजा की होंदा भी वह निंदा कर करके अपने आप नूं चंगा साबित करन दा यतन कर पर इउं निंदा करन दे नाल पहुँच न सके काहू बातें वो किसी गल विच भी पूरा नहीं उतर सकता कामयाब नहीं हुंदा ते इस गलत काम करन दे बदले विच आगे ठौर न पाया वाहगुरु की दरगाह विच भी उसनू सत्कार नहीं मिलता क्योंकि वाहगुरु ते अंतरजामी है वो तो सब कुछ जानता। इसे लई क्योंकि जिहड़े परमात्मा दे राह ते चलण वाले ने वो कदे भी किसी की निंदिया तो घबरा के वो राह नहीं छड़ना। हर जन राम नाम गुण गावे जे कोई निंद करे हर जन की अपना गुण ना गवावे। पहला जो पद शेद बीड़ा नहीं सन तो कई बारी पे पाठी उलझते जी गुणन गवावे कि गुण ना गवा। हुण इह गल स्पष्ट हो चुकी हुण पद शेद बीड़ा विच इहदा बिल्कुल निर्णा हो चुका कि जिहड़े रब दे प्यारे ने सिमरन करन वाले ने सेवा करन वाले ने चंगे राह ते तुरन वाले ने वह दूजियां दी निंदिया सुन के घबराउंदे नहीं ते अपना चंगा राह छड़दे ने। पर निंदक नूं इस काम विच बड़ा काटा पैंदा। निंदक ऐला जन्म गवाया पहुँच न सके काहू बातें क्योंकि सच ने सच लैना। इसलिए किसी सियाने ने कहा है सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के असूलों से खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से। जिहड़ी सच्चाई है वो तो सच्चाई है। इसलिए निंदा करनी किसी भी तरह ठीक नहीं ते निंदा करन वाले जिहड़े ने वो अपना जन्म अजाई गवा लै पहुँच न सके काहू बातें आगे ठौर ना पाया। वो बराबरी तो कर नहीं सकते पर अपना जन्म अजाई गवा लेंदे ते वाहगुरु की दरगाह विच भी उन्हां नूं इस दोष के जिम्मे आदर नहीं मिलता। हुण पातशाह इस नूं होर क्लीयर कर दें जन्म जन्म की मल धोवै पराई। लभ लभ के निंदक जिहड़े ना वो किसी दियाँ बचपन दियाँ जिहड़ियाँ अणजाणपुणे विच कीतियाँ गल्लां ने वह भी लभ लभ के उन्हां दी मैल धोंदे। महाराज कहिंदे ने उन्हां दियाँ कीतियाँ होईयां अणजाणपुणे विच गल्लां नूं भी प्रापे गंडा करना। जन्म जन्म की मल धोवै पराई। कई विद्वानों ने कहा जी वो जन्मा जन्मा की लगी हुई मैल के कारण वो दूजियां दी मैल धोंदा है अपना कीता पावे पर अपने कीते का फल आप ही भुगता। फल की है इयां सुख नहीं दरगाह ढोई। ये जड़ा नहीं है ये दिली दीपक है ये दोई पास ही लगेगा। जिमें दरवाजे की दलीज विच दीवा बाल के रखी है वो अंदर भी रोशनी करता है बाहर भी करता। इस तरह ये नहीं जड़ा दो ही पास ही लगे
यहां सुख नहीं दरगाह ढोई, ना उसनू इस जीवन में सुख मिलता ते ना परमात्मा दी दरगाह विच उहनू आदर मिलता। जमपुर जाए पचावै ते जमा दी पुरी भी जाके वह खजल हुंदा है, खुआर हुंदा है, दुखी हुंदा है, पाप अपने कीते हुए दी सजा भुगतदा। निंदक ऐला जन्म गवाया, पहुँच न साकै काहू बातै, आगे ठौर न पाया। बराबरी वो करनी चाहता है, चंगा वो बनना चाहता है, भाई मैं निंदा करके दूजिया के गुणा नू भी औगुण बयान करा ते मैनू उन्हां दी जगह सत्कार मिले, या मैं सिद्ध कर सकां कि इन्हां नालों मैं चंगा। पर महाराज कहिंदे ने सच्चाई सच्चाई रहिंदी। फिर पातशाह रहाओ दी पंगति तो बाद दूजे पद विच कहिंदे ने, असल विच निंदक दे भी बस विच कुछ नहीं, किरत पया निंदक बपरे का। उस विचारे दा पुरवले जन्म विच कीते हुए किरत जो काम कीते उन्हां दा उहदे ते असर हुंदा है। पिछले जन्मां विच कीते मंद कर्मां दे संस्कारां दा जिहड़ा इकट्ठ है, जिहनूं संचित कर्म भी कहिंदे, उहदे करके उहदे अगे उह कर्म आ जांदे। किरत पया निंदक बपरे का, हुण देखो इत्थे निंदक कका मुक्ता है, गुरबाणी दे व्याकरण मुताबक बहुवचन बनता, पर नहीं नाल बपरे का आ गया। इहनूं कहिंदे ने संबंधकी प्रपोजिशन। निंदक बपरे का आउण करके कका औंकुर हट गया। किरत पया निंदक बपरे का, क्या वो करे बेचारा, वो बेचारा की करे, उहदे पुरवले जन्म दे कीते हुए कर्मा करके उसनू ए वादी पै जांदी। ते तहां बेगूता जां कोए न रखे। हुण आम तौर ते तहां नू ते सारे असी तहां ही पढ़दे, पर जदों जजा हा हा आउंदा नू जै बना दिंदे, नहीं भाई ये है जां। तहां बेगूता जां कोए न रखे, वो फिर ऐसी जगह ते खजल खुआर हुंदा है जिथे कोई उसका सहायक नहीं बनता, कोई उसनू बचाउण वाला रोकण वाला भी नहीं। वो किस पै करे पुकारा, वो किदे अगे फरियाद करे, उहदी फरियाद सुनण वाला भी कोई नहीं। अक्सर जीवन विच वेखीदा कई बंदिया नू ये वादी हुंदी, उहनां नू किन्ना समझा लो, नहीं जी सच्ची गल तो सच्ची है, सच्ची गल कहन दा कोई पाप थोड़ा है। अरे भाई तुसी की नरना करो, सच्ची है कि झूठी है ते वाहगुरु जानदा है, पर तुसी तां अपने सिर ते मैल दा बन चुके। गलती उहने कीती है, पराया छिदर अटक लै, अपना अहंकार वधावे, दूजियां दे छिदर कमजोरी दी अटक लै अपने आप नूं चंगा सिद्ध कर। तो गुरु महाराज कहिंदे ने किरत पया निंदक बपरे का, क्या वो करे बिचारा, तहां बेगूता जां कोए न राखे, वो किस पै करे पुकार, वो किदे अगे फरियाद करे, कोई उहदी सुनण वाला नहीं। निंदक की गत गत हूं नाही, हुण इत्थे फिर निंदक दा कक्का मुक्ता नाल की आ गया। निंदक की गत कत हूं नाही, निंदक दी किधरे भी कल्याण नहीं हो सकता, भाव उहदी उच्ची आत्मक अवस्था बनन दा कोई रस्ता ही नहीं। खसमै ए वै भाणा, खसमै दे मम्मे नूं दो लावां, खसमे नूं इवें ही चंगा लगा, क्योंकि उस निंदक दे कीते हुए जिहड़े पूर्वले कर्म ने उन्हां संस्कारां करके उहदे कोल वे कम हुंदा। निंदक की गत कतहू नाही, खसमै एवै भाणा,
जो जो निंद करे संतन की त्यों संतन सुख माना। आख्या जेड़े परमात्मा दी बंदगी करन वाले ने, जेड़े चंगे राह ते तुरन वाले ने, ओ सगों शुकराना कर देन, सुख मन देन। क्यों? वादे भाई कोई ना कोई साढ़े को पुल हो गई हो भाई, चलो साड़ी मैल तो दिंदा, असी उहदे धनवादी हाँ, वो साढ़े औगुणा की जानकारी दे दिंदा। गल की वो बुरा मनाउण की बजाय सुख मनदे, क्योंकि उन्होंने सावधानता होंदी। देखो गलतियां तो मेरे कोलों तुहाडे कोलों किहदे कोल नहीं होंदी, कोई दावा नहीं कर सकता कि मेरे कोलों गलती नहीं होंदी। पर जदों असी किसी की गलती नूं भंडते हाँ, प्रचार दें, तो उन्हूं असी सावधान करते हैं। देखो कितनी सूक्ष्म बात कही महाराज, निंदक की गत गत हूं नाही, खसम है ए वै भाणा, जो जो निंद करे संतन की त्यों संतन सुख मन। वो इनू भरा समझ, जदों भगत कबीर जी की बाणी पढ़ी थी, वो कहते निंदो निंदो मोको लोग निंदो, निंदा जन को खरी प्यारी, निंदा बाप निंदा मैं तारी। आखिर भी जाके पते की है, आख्या निंदा करे तो हमारा मीत, निंदक माए हमारा चीत। निंदक सो जो निंदा हो रहा, हमारा जीवन निंदक लो रै, निंदा हमारी प्रेम प्यार, निंदा हमारा करे उदार। आखिर में आखते ने जन कबीर को निंदा सार, निंदक डूबा हम उतरे पार। निंदक की गत कत हूं नाई, खसमै ए वै भाणा, जो जो निंद करे संतन की त्यों संतन सुख मन। आखिर विच गुरु अर्जन देव पातशाह कहिंदे प्यारे हो, गल नूं समझो, एवें निंदा कर करके अपने सिर ते पार ना चुको, दूजियां दी मैल ना धोवो। संतां टेक तुम्हारी स्वामी, तू संतन का सहाई। हे मालक, जिहड़े संत ने उन्हां नूं तां तेरी टेक है, वह तो तेरे आसरे ते तुरदे हैं, और तू अपना बिरध पालदा होया अपने संतां दी सहायता भी कर। नतीजा की निकलदा? कहो नानक संत हर राखे, निंदक दिए रुढ़ाई। कहो नानक, नानक जी फरमाते हैं संत हर राखे, संतां नूं ते हरी आप बचा लें, पर जिहड़े निंदा करन वाले ने उन्हां नूं रोड़ दिंदा है, भाव वह निंदा करन दी वादी विच ही खत्म हो जांदे, अपना जीवन बर्बाद कर लैंदे। तो देखो पाठ करना बड़ा उत्तम है, पर विचार करन दे नाल सानू सोझी मिलदी है भी की करना है की नहीं करना, किधर जाना है किधर नहीं जाना। तो जिहड़ा गुरु की इस सिक्ख्या नूं मन लेगा वो लोक सुखी है, पर लोक सुहेले, नानक हर प्रभ आपे मेले। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।